हेलो बच्चों, आज हम लेके आए हैं लक्सरी रिमोट ड्राइविंग सिमुलेटर गेम। चलिए स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। आप लोग ये देख के समझ सकते हैं ये हमारा गेम का पहला पार्ट है। तो हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं, आगे बढ़ रहे हैं। तो आप लोग देख के समझ सकते हैं हम लोग किस तरह खेल रहे हैं। इसी तरह आप लोग लेवल को कंप्लीट करना अच्छी तरह खेले किसी भी तरह। तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब करो, लाइक से दोनों तरफ बेल आइकन दबाना ना भूलो। अगले आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोग के पास 50 को आप लोग देख खेल पाएंगे, समझ पाएंगे, आनंद ले पाएंगे। आप लोग देख के समझ सकते हैं हम लोग किस तरह गेम को खेल रहे हैं। इसी तरह आप लोग खेलना, लेवल को कंप्लीट करना अच्छी तरह खेल। बहुत ही बेहतरीन शानदार गेम, हमें छोड़ना नहीं है किसी भी तरह। सब इसमें सिखाते हुए चलना है हम लोगों को। आप लोग देख के समझ सकते हैं हम लोग किस तरह गेम को खेल रहे हैं। इसी तरह आप लोगों को खेलना है, लेवल को कंप्लीट करना है करके। तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब करो, लाइक शेयर दोनों करो, बेल आइकन दबाना बोलो। किससे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोग के पास 50 को आप लोग देख खेल पाएंगे और समझ पाएंगे, आनंद पाएंगे। आप लोग देख के समझ सकते हैं हम लोग किस तरह खेल रहे हैं। गेम का नाम है लक्सरी रिमोट ड्राइविंग सिमुलेटर गेम। आप लोग देख के समझ सकते हैं हम लोग किस तरह गेम को खेल रहे हैं। इसी तरह आप लोग खेलना है। तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब करो, लाइक शेयर दोनों करो, बेल आइकन दबाना ना बोलो कि अगले आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोग के पास 50 को आप लोग देख खेल पाएंगे, समझ पाएंगे। यहीं पर हम लोग को स्किप करना है। आप लोग देख के समझ सकते हैं हम लोग गेम को किस तरह खेल रहे हैं। इसी तरह आप लोग खेलना है, लेवल को कंप्लीट करना है खेल के। बहुत ही बेहतरीन और शानदार गेम है, 2021 का न्यू गेम आप लोग देख के समझ सकते हैं। पिकअप करना है यहीं पर हम लोगों को। एरोप्लेन से उतरने वाले हैं हमारे पैसेंजर, जो हमारे कार में पिकअप करेंगे। आप लोग देख के समझ सकते हैं इस तरह गेम की क्वालिटी कैसे आप लोग देख के समझ सकते हैं। तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब करो, लाइक कर देना करो। आप लोग देख के समझ सकते हैं एरोप्लेन में से आने वाले पैसेंजर लोग हमारे गाड़ी की तरफ आ रहे हैं। हम लोग को पिकअप करना है, आगे की ओर बढ़ना है, उन्हें अपने मंजिल तक पहुँचा देना है। तो हम लोग पिकअप कर चुके हैं, अब आगे की ओर बढ़ रहे हैं हम लोग। तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब करो, लाइक शेयर दोनों करो, बेल आइकन दबाना ना भूलो। किससे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोग पास 50 को आप लोग देख कर पाएंगे और समझ पाएंगे, आनंद ले पाएंगे। आप लोग देख कर समझ सकते हैं हम लोग किस तरह गेम खेल रहे हैं। इसी तरह आप लोग खेलना है, उड़ाना नहीं है, किसी भी तरह लेवल को कंप्लीट करना है अच्छी तरह खेल के। पावरफुल और स्पीड में नहीं चलाना है। हमारे पास टाइम दिया हुआ है, टाइम से पहले हम लोग लेवल को कंप्लीट कर लेना है अच्छी तरह खेल के। बहुत ही पावरफुल और स्पीड में चलने वाली कार है। आप लोग देख के समझ सकते हैं बच्चों लोग। प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब करो, लाइक शेयर दोनों करो, बेल आइकन को दबाना ना भूलो कि अगले आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोग 50 को आप लोग देख कर पाएंगे, समझ पाएंगे किस तरह खेला जाता है। पहले से चलाने के लिए आप लोग सीख पाएंगे। नहीं आराम से चलाना है, पावरफुल और स्पीड में नहीं चलाना। आप लोग देख के समझ सकते हैं हम लोग किस तरह खेल रहे हैं गेम को और लेवल को कंप्लीट कर रहे हैं अच्छी तरह खेल के। और देख के समझ सकते हैं कितना पावरफुल और स्पीड है इस गाड़ी में। आराम से चलना है, पावरफुल और स्पीड में चलना, किसी भी तरह लेवल कंप्लीट करना हमें यहीं पर स्टॉप कर देना है। आप देख के समझ सकते हैं हम किस तरह कार को चलाएं, किस तरह गेम को कंप्लीट किए अच्छी तरह खेल के। आप देख के समझ सकते हैं तो हमारा लेवल कंप्लीट हुआ। तो हम लोग आए कि पूरी वीडियो देखते हैं। तो गेम को हम पूरी तरह चालू कर देते हैं। आप लोग आए कि पूरी वीडियो देखिएगा बच्चों लोग। बहुत ही अच्छी वीडियो है, 2021 का बहुत ही बेहतरीन और शानदार गेम, न्यू गेम है। आप लोग देख के समझ सकते हैं। आप लोग गाड़ी देख लीजिए, जो कि बहुत ही पावरफुल और स्पीड में चलने वाली गाड़ी है। आप लोग देख सकते हैं गाड़ी को। हम लोग गेम को स्टार्ट करते हैं और आगे की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं हम लोग किस तरह खेल पाते हैं। आप लोग आगे की पूरी वीडियो देखिए बच्चे लोग, बहुत ही अच्छी वीडियो है। तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब करो, लाइक शेयर दोनों करो, बेल आइकन दबाना ना भूलो कि अगले आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोग बता सको, देख खेल पाएंगे।